जोहार, मैं आरिफ कुरैशी आज स्वास्थ्य प्राथमिक केंद्र गोलपार वार्ड नंबर 2 पहुंचा हूं। मैं यहां देख रहा हूं कि बहुत से यहां पे दवाएं कोई भी उपलब्ध नहीं है और यहां पे व्यवस्था में थोड़ा सा ढील है। और देखिए ये एक भी दवा यहां पे उपलब्ध नहीं है। जो दवाएं बेकाम की है वही कुछ पड़ी हुई है, लेकिन यहाँ दवा उपलब्ध नहीं है। मैंने कई बार टेलीफोनिक माध्यम से भी सूचना दिए कि दवा यहाँ पे उपलब्ध नहीं है, लेकिन फिर भी दवा यहाँ अभी तक नहीं पहुँचा है। मैं फिर से सिविल सर्जन रामगढ़ से अनुरोध करूँगा, अपील करूँगा कि यहाँ पर दवाएं उपलब्ध करवाएं। धन्यवाद।